इस गाने को आप सब जरूर देखें और पूरा एल्बम भी सुने, यही गुजारिश है। मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने यहाँ आकर के जो इज्जत बढ़ाई हमारी, थैंक यू सो मच। मैं चाहूँगा कि इस एल्बम के साथ जो लोग जुड़े हैं मैं एक एक करके सबको बुलाऊँ। सबसे पहले मैं टाइम्स म्यूजिक की तरफ से गौरी जी को जोरदार तालियों के साथ गौरी जी का स्वागत करें। गौरी जी थैंक यू। जो भी अच्छा म्यूजिक फिल्मों के अलावा आप सुनते हैं वो सारा श्रेय जो है वो टाइम्स म्यूजिक और गौरी जी को जाता है, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी जो आपने वीडियो देखा, बहुत ही खूबसूरत वीडियो, हमारे बहुत ही अजीज दोस्त जनाब मधुर श्रॉफ जी हमारे बीच में हैं, मैं चाहूँगा कि वो हमारे साथ आ जाए। मधुर भाई थैंक यू, मधुर भाई फॉर अ ग्रेट वीडियो। जितना भी म्यूजिकल अरेंजमेंट आपने सुना, जो गिटार बजा है, जो भी ड्रम्स, और बहुत ही खूबसूरत पूरे एल्बम में म्यूजिकली जितना भी जो भी खूबसूरती से इसको सजाया गया है वो हमारे इंडस्ट्री के एकमात्र ऐसे प्लेयर जो सभी कलाकारों के साथ सभी म्यूजिक डायरेक्टर के लाडले हैं, लेकिन उन्होंने इतना वक्त दिया रीवा के लिए, मैं उनको बुलाना चाहूँगा। कल्याण बरुआ जी वहाँ रीवा थैंक यू कल्याण जी। और हमारे बहुत ही अजीज़ अजय भाई जो ख़ास दिल्ली से आए हैं, ये डार्विन इन्होंने जो हमें सहारा दिया है, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। प्लीज़ ज़ोरदार तालियों के साथ अजय जी का स्वागत कीजिए। अजय जी थैंक यू सो मच। और आप ख़ास दिल्ली से अभी 4:45 बजे लैंड हुए हैं और ख़ास इस फंक्शन के लिए आए हैं, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं शुक्रिया अनुजा जी का भी करना चाहता हूँ, अनुषा जी का, जिन्होंने हमेशा ही हमारा साथ दिया है, चाहे वो म्यूज़िकल हो। मेरे पिछले महीने मेरी एक किताब रिलीज़ हुई थी, कॉफ़ी टेबल बुक ऑन वाइल्ड लाइफ, तो वो मैंने इनको सिर्फ एक फ़ोन किया कि भाई ऐसा ऐसा है और ये सारा पैसा चैरिटी के लिए जाने वाला है। उन्होंने कहा मैंने आपसे पैसे कब मांगे, मैं खुद एनिमल लवर हूँ और इनके यहाँ 100 से ज़्यादा एनिमल होंगे, तो हमेशा हमारे साथ में खड़े नहीं हैं, मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, थैंक यू सो मच। तो आइए अब जो आज की दुल्हन है रीवा राठौर, सो कैन वी हैव द एल्बम। About the album, about the song, about the lyrics that you have also co-written in some of the tracks. First of all, I would like to thank all of you all for being here and making this so special for me, and thank all the people involved in this project. It would not have been possible without all of you all. And I've always been a dreamer. Since childhood, like I've just been, I never imagined what life had in store for me. Sometimes I just can't believe how fast everything happened, and I'm working with Gulzar Sahab today. I'll never forget where I came from, and I'll never forget my roots. People ask me where I want to be 5 years from now, but the thing is that I want to live in the present, and it's what I do today that matters the most. I just want to make amazing music, like more than anything else in this world, and bring a smile upon million faces through my music. I always wanted to sing songs and tell stories through my music. Sometimes the scariest thing in the world is to be you. But all we can do is to be ourselves and own it with a smile, because when you smile, the world smiles back. And Saya, it means the world to me right now, and I've put
all my heart and all my energy and every ounce of energy that I had into this album. And I cannot thank everyone associated with the album, especially Gulzar Sahab. Highly indebted to him for life. And these are not just 5-6 songs for me. This is like my entire world. This is like my journey in the world of music. And I've just tried to be myself and kept it raw as possible. And as you can hear, there are not a lot of instrumentations in any of the songs. We've just tried to focus mainly on the vocals and the poetry. If love had a voice, it would sound like Saya Tere Ishq Ka. Thank you. Emotions jude hue hain and I hope that people can feel it. Sonali ji, aap se janna chahengi apni bachche, your baby, like, you know, she's grown and now she's coming in the same, like, you know, aapke profession mein. How happy does it feel, like, you know, and what would you say something about you? Mujhe to bahut zyada khushi hai aur bahut zyada main garv bhi mehsoos karti hoon. Aur Reeva meri beti hai, matlab uske naam se आने वाले कल में हम जाने जाएंगे तो यही मेरे आशीर्वाद है उसके लिए और ये जो एल्बम है ये अपने आप में एक इतना अनोखा एल्बम मैं कहूँगी जिसके जस्ट द साउंड ऑफ द होल एल्बम इज़ वेरी डिफरेंट देन व्हाट वी हैव हर्ड इन टुडेज टाइम्स और मैं सारे हमारे संगीत प्रेमियों को मैं गुजारिश करती हूँ कि इस पूरे एल्बम को सुने अभी तो इसका पहला गाना साया तेरे इश्क का जो वीडियो आज से लाइव हो चुका है यूट्यूब पर लेकिन इसके अलावा भी जितने गाने हैं वो बहुत ही उसके शब्द तो खैर दिग्गज गुलजार साहब के लिखे हुए हैं तो वो भी बिल्कुल अनूठे और एक अपना रंग लिए हुए हैं लेकिन सारे गाने अलग अलग जॉनर के हैं और बस मैं यही चाहती हूँ कि रीवा का ये बिगिनिंग है उसकी शुरुआत है और आप सबका आशीर्वाद इसे मिले and something about time music is also associated with this song like you know time music bhi in dino like kam music karte par acha music kar rahe hain ji bahut sahi ye bahut achhi baat hai so haan ji haan ji ji नहीं नहीं टाइम्स म्यूजिक इज़ सो हैप्पी टू बी एसोसिएटेड विथ रिवाज डेब्यू एल्बम साया तेरे इश्क का और इसकी खासियत ये है कि यहाँ लॉट ऑफ कोलैबोरेशंस आपको मिलेंगे द सॉन्ग विच इज़ मिक्स्ड एंड मास्टर्ड बाय ब्रायन मलूफ जो माइकल जैक्सन के रिकॉर्डिस्ट हैं एंड द बेस्ट पार्ट वॉज उन्होंने सुनने के बाद ही डिसाइडेड टू एक्चुअली वर्क ऑन दिस so that is something amazing creditable india ke kalyan jaise guitarist hain wo is unhone pura iska production bhi dekha produce kiya hai lekin the best part about Reeva's songs is I think lyrics ke sath sath unki composition bani hai aur fir baki sari cheeze judti gayi so because she is a composer she can also probably explores very well in her singing aur singing ki inki taleem itni bachpan se itni kya bolte hain ki zordar hai तो वो उनके गाने में आपको दिखाई देगी एंड वी आर वेरी हैप्पी टू बी एसोसिएटेड विद हर और शी इज़ अ पियानो गर्ल आल्सो मुझे लगता है बचपन से वो पियानो प्ले करती है तो दैट वर्क्स वंडरफुली एंड टाइम्स म्यूजिक इज वेरी हैप्पी टू बी एसोसिएटेड रीवा यू रिप्रेजेंट द यूथ यस गुलजार साहब हैज सीन यू नो द ही इज अ लेजेंड लाइक यू नो राइट फ्रॉम द टाइम तो ये कॉम्बिनेशन कैसा रहेगा एंड हुम आर वी ट्राइंग टू यू नो for a target keeping the youth also mind you are a youth working with him like it's such a big responsibility I felt on my shoulders because his name being associated with the album is obviously I just felt that a big responsibility and a big challenge to work on his lyrics because unhone itne itne amazing artists ke sath kaam kiya hua hai R.D. Burman and Salilda and Rehman and Vishal Bhardwaj and all these people and then आई एम लाइक हिज यंगेस्ट कम्पोज़र वो मुझे प्यार से यंगेस्ट कम्पोज़र बुलाते हैं जो कि उन्होंने किताब में भी मैंशन किया है तो इट हैज़ बिन लाइक अ प्लेजर वर्किंग विथ हिम एन एब्सोल्यूट ऑनर बट
It took a hell of a lot of energy out of me. yeah, I had literally spent like days and nights working on these songs. और बहुत सारा वक्त लगा मुझे, दो साल लग गए इस एल्बम पर काम करते करते, तो आप सोच सकते हैं कि कितनी मेहनत गई है. तो बस आई वुड जस्ट रिक्वेस्ट पीपल टू लिसन टू द होल एल्बम और हर एक गाने को आप एंजॉय करें. इसका वीडियो भी है ना? वीडियो अभी जी टाइटल ट्रैक का वीडियो है जो हम देखेंगे सर. फीचरिंग इन दैट थिंग समथिंग अबाउट या तो कुछ थोड़ा बहुत उसके बारे में, बिकॉज़ आई हैव नॉट सीन दिस थिंग ना, तो हां कुछ अरुण जी आप बताइए. ये हमारे बहुत ही परम मित्र हैं और हमारे जितने भी एल्बम थे उसके सबके सीडी कवर्स जो हैं वो जिन्होंने शूट किए हैं उनका नाम है, बहुत ही मशहूर फोटोग्राफर है मधुर श्रॉफ. तो मैं एक दिन उनके पास चला गया और मैंने कहा कि मधुर एक गाना तुम वीडियो करो. बोले यार मैंने कभी वीडियो किया नहीं, मैं तो स्टिल फोटोग्राफर हूँ और मैं तो ये सारा बेचने का जो भी काम होता है कंपनी वंपनी का, तो वो प्रोडक्ट वोडक्ट मैं करता हूँ. मैंने कहा नहीं नहीं आई थिंक यू कैन डू अ ग्रेट जॉब, बिकॉज वो खुद म्यूज़िकल भी इतने हैं, खुद गाने का भी शौक़ है और जैम्बे वैम्बे बजाते हैं, कहान बजाते हैं और स्टूडियो में भी बड़ा म्यूज़िक का माहौल होता है. तो हमने कहा कि नहीं यू मस्ट ट्राई. तो फिर वो अग्री हुए, उन्होंने अपनी टीम बुलाई और फिर गाना वाना सुनने के बाद में हमने जो है 3-4 दिन शूट किया गाना और वो इतना खूबसूरत, अभी आप देखेंगे वीडियो अभी आप देखेंगे. तो बहुत ही वही है ना कि मैं अकेला ही चला था जाने पे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया. तो ऐसे ऐसे लोग जुड़ गए, कल्याण बरुआ जो इंडस्ट्री के इतने मशहूर गिटारिस्ट हैं, प्रोड्यूसर हैं, जिनको फुर्सत ही नहीं है काम करने की, वो रिवा के साथ इस तरह से जुड़ गए कि 8-8 घंटे एक गाने के ऊपर काम हो रहा है, रीअरेंज हो रहा है, पूरा नया डिज़ाइन हो रहा है, लेकिन एंड ऑफ द डे एवरीबडी इज़ हैप्पी. और मुझे लगता है कि अब जो है वो आप लोगों के हाथ में है कि आप ये पसंद करें और दुआएं दें, आशीर्वाद दें. इसका ये पहला एल्बम है और इस वीडियो की खास बात है कि ब्लैक एंड वाइट वीडियो है, जो पीपल आर वेरी इंट्रीग टू नो कि क्यों ब्लैक एंड वाइट है. तो आई फील पर्सनली कि व्हेन यू शूट अ वीडियो इन कलर यू जस्ट कैप्चर पीपल्स क्लोथ्स, बट व्हेन यू शूट इन ब्लैक एंड वाइट यू कैप्चर देयर सोल्स. सो दैट इज. कैन यू हम समथिंग लाइक द लास्ट थिंग सर? महेश साया तेरे इश्क का छाँव छाँव में चली, सर पे धूप आए तो खो गई तेरी गली. Fly with me, yeah. Fly with me. म्यूजिक में ही रुचि रखते हो या कुछ एक्टिंग में भी? लास्ट क्वेश्चन. हाँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, लाइक या आई डोंट माइंड, बट ऑफ कोर्स मेरा माय पैशन इज माय म्यूजिक एंड आई वांट टू परस्यू दैट. जाते जाते एक शेर में गुलजार साहब की नज़र करना चाहता हूँ कि ये जो आशीर्वाद रीवा को मिला है, तो मेरी जो पहली गज़ल थी उसके दो शेर मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि छाई जितनी गुलों पे लाली है, छाई जितनी गुलों पे लाली है वो उनके रुखसार से चुरा ली है, और उनके कदमों में रख दिया सर को हमने तकदीर यूँ बना ली है. तो ये आशीर्वाद उनका है और हमेशा ये आशीर्वाद ऐसा ही रहे और हमेशा उनकी छत्र छाया में रहे. साया तेरे इश्क का जिंदाबाद. थैंक यू सो मच.